एक सुनसान सड़क पर एक भूखी कुतिया अपने छोटे बच्चे के साथ भटक रही थी। बच्चा भूख से कमजोर होकर रो रहा था, लेकिन मां के पास देने के लिए कुछ भी नहीं था। तभी उसे कूड़े के पास रोटी का एक टुकड़ा दिखाई दिया। कुतिया ने रोटी उठाई, पर खुद नहीं खाई। उसने पूरी रोटी अपने बच्चे को खिला दी और खुद चुपचाप बैठ गई। ये देखकर एक इंसान का दिल पसीज गया। उसने मां और बच्चे को पेट भर खाना खिलाया।